రాఫెల్ యుద్ధ విమానాలను అవినీతి పాల్పడేటువంటి విషయాన్ని పార్లమెంట్ ద్వారా ప్రజానికాన్ని తెలియపరిచి చైతన్యవంతం చేస్తున్నటువంటి నరేంద్ర మోడీ గారి ప్రభుత్వాన్ని సూటు బూటు సర్కారం చెప్పినటువంటి యువ రాజకీయవేత్త ఏఐసిసి అధ్యక్షులు భారత జాతి ఆశాజ్యోతినటువంటి పెద్దలు రాహుల్ గాంధీ గారిని పశ్చిమట్టడం కోరుతున్నా. రాహుల్ జీ హమర హైదరాబాద్ శహర్ మే ఆజ్మే జిహెచ్ఎంసీ మే పూరే కే పూరా సైకిల్ నిశాన్ హాక్కర్ నిశాన్ అంగార్ నిశాన్ సిద్ధానికి వెళ్ళి బోలి చంద్రబాబు నాయుడు జీ, ఆర్సీ కుంటియా జీ, ఉత్తమ్ రెడ్డి జీ, భాతీజీ, ఎల్ రమన్నాజీ, హనుమంతరావు జీ, మరి శశిధర్ రెడ్డి జీ, అంజన్ కుమార్ యాదవ్ జీ, బోస్ రాజు జీ, కోటన్ రామ్ జీ, హమారే క్యాండిడేట్ గఠబంధన్ కే క్యాండిడేట్ వెంకటేష్ గౌడ్ జీ, గణేశ్వర్ ముదిరాజ్ జీ, దిలీప్ కుమార్ జీ, అనిల్ యాదవ్ జీ, సబ్ పార్టీయో కే హమారే కార్యకర్త భాయ్యో ఔర్ బహనో, ప్రెస్ కే హమారే మిత్రో, ఆప్ సబ్ కా యహాన్ దిల్ సే బహుత్ బహుత్ స్వాగత్ నమస్కార్. సబ్సే పహలే మే చంద్రబాబు నాయుడు జీ కా యహాన్ ధన్యవాద్ కన్నా చాతా హూ, ఉన్కా స్వాగత్ కన్నా చాతా హూ. ఔర్ జైసే ఉన్హోనే కహా హైదరాబాద్ కా నామ్ జో బనా హై పూరీ దునియా మే ఆప్కా శహర్ జానా జాతా హై, వో కామ్ చంద్రబాబు నాయుడు జీ నే ఔర్ కాంగ్రెస్ పార్టీ నే మిల్ కే కియా హై. జరూర్ పిచ్లే సాలో మే హమ్ ఏక్ దూసరే కా విపక్ష కర్తే థే, మగర్ చాహే కాంగ్రెస్ పార్టీ కీ సర్కార్ రహీ చాహే తెలుగు దేశం కీ సర్కార్, దోనో నే హైదరాబాద్ కో దునియా మే మశూర్ కర్నే కా కామ్ కియా. యే జో ఆప్కా శహర్ హై యే మామూలీ శహర్ నహీ హై. అమెరికా కే రాష్ట్రపతి, అమెరికా కే రాష్ట్రపతి నే కహా కి అమెరికా కా 21వీ సదీ మే సిర్ఫ్ చైనా ఔర్ హిందుస్తాన్ ముకాబలా కర్ సక్తా హై. అబ్ దేఖియే సూపర్ పవర్ కే రాష్ట్రపతి నే కహా కి సిర్ఫ్ దో దేశ్ అమెరికా కా ముకాబలా కర్ సక్తే హై, ఔర్ అగర్ ఉన్ దో దేశో మే హిందుస్తాన్ కా నామ్ హై తో నామ్ హైదరాబాద్ కే కారణ, బెంగళూర్ కే కారణ నామ్ బనా హై. ఔర్ యే జో ఆప్కా శహర్ హై యే కిసీ ఏక్ వ్యక్తి కా నహీ హై, యే కిసీ ఏక్ జాత్ కా నహీ హై, యే కిసీ ఏక్ ధర్మ కా నహీ హై, యే సబ్ కా శహర్ హై. ఇస్కే దర్వాజే సబ్కే లియే ఖులే రహతే హై, ఇస్ శహర్ మే లోగ్ ప్యార్ సే రహతే హై, భాయిచారే సే రహతే హై, ఏక్ సాథ్ మిల్కర్ ఇస్ శహర్ కో ఆగే బఢానే కా కామ్ కర్తే హై. ఇస్కీ అగర్ సక్సెస్ హుయీ హై, అగర్ యే పూరీ దునియా మే మశూర్ హువా హై, తో ఇస్కా కారణ యే భాయిచారా హై, ఏక్తా హై. అబ్ దేశ్ మే ఇస్ ఏక్తా కో నరేంద్ర మోదీ జీ తోడనే మే లగే హువే హై. జహాన్ భీ వో జాతే హై కిసీ నా కిసీ కీ బురాయి కర్తే హై, ఏక్ ధర్మ కో దూసరే ధర్మ సే లడాతే హై, ఏక్ జాత్ కో దూసరీ జాత్ సే లడాతే హై, ఏక్ ప్రదేశ్ కో దూసరే ప్రదేశ్ సే లడాతే హై, నఫరత్ ఫైలానే కా కామ్ కర్తే హై. ఆప్ యాద్ రఖియే ఔర్ యహాన్ జో తెలుగు దేశం కే కార్యకర్తా హై
आप एक बात याद रखिए, जब नायडू जी 2004 में चुनाव हारे थे तो मैंने उनके बारे में बोला था कि चुनाव जरूर हारे हैं मगर इन्होंने हैदराबाद के लिए और अपने प्रदेश के लिए जबरदस्त काम किया है और इनकी बुराई नहीं करी जानी चाहिए। तो उस समय 2004 में हम विपक्ष में थे मगर जो इन्होंने किया था, जो सच्चाई थी, उस सच्चाई को हमने भी माना था। तो जरूर विपक्ष का रिश्ता था मगर इज्जत का भी रिश्ता था। अब आप देखिए, जिस तेजी से हैदराबाद आगे बढ़ रहा था, जो आपका नाम मशहूर हुआ, उसमें रुकावट आ गई। केसीआर जी ने जिस प्रकार से हैदराबाद को आगे बढ़ाना था, जिस प्रकार से उन्होंने हैदराबाद के लिए काम करना चाहिए था, चाहे एयरपोर्ट की बात हो, सड़कों की बात हो, पानी की बात हो, जिस प्रकार से उन्होंने काम करना चाहिए वो उन्होंने काम नहीं किया। ये पूरा हैदराबाद मानता है, पूरा तेलंगाना मानता है। एक परिवार के लिए पूरे के पूरे प्रदेश, पूरा का पूरा धन एक परिवार के हाथ में जा रहा है। और ये जो गठबंधन बना है, जो स्टेज पे हमारे सीनियर नेता बैठे हैं, चाहे वो नायडू जी हो, चाहे वो कोटमराम जी हो, चाहे वो सीपीआई के लोग हो, और सबके यहां झंडे हैं, ये सब तेलंगाना की आवाज है। ये जरूर अलग अलग संगठन है मगर ये मिलकर तेलंगाना में सरकार बनाने जा रहे हैं। तेलंगाना की आवाज की सरकार बनने जा रही है, किसी एक परिवार की आवाज नहीं। अब देखिए, दिल्ली में नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्तान के सब इंस्टीट्यूशंस पर आक्रमण कर रहे हैं। तेलुगु देशम ने और कांग्रेस पार्टी ने हर वक्त हिंदुस्तान के और इस प्रदेश के इंस्टीट्यूशंस को बचाकर काम किया है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो आरबीआई हो, चाहे वो सीबीआई हो, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो। हमारी पार्टियों ने इन इंस्टीट्यूशंस की रक्षा करके काम किया है। पहली बार हिंदुस्तान में 4 सुप्रीम कोर्ट के जज प्रेस के पास जाते हैं, कहते हैं कि हमें काम करने नहीं दिया जा रहा है। बीजेपी के प्रेसिडेंट का नाम जज लोहिया की हत्या में आया और उन 4 सुप्रीम कोर्ट जजेस ने जज लोहिया का नाम लिया, डायरेक्ट हिंट दिया कि हमें काम नहीं करने दिया जा रहा है। तो एक के बाद एक जो इस देश को इंस्टीट्यूशंस, जिस देश की इंस्टीट्यूशंस रक्षा करते हैं, उनको नरेंद्र मोदी एक एक करके तोड़ रहे हैं। सीबीआई के डायरेक्टर को हटाया जाता है, 2 बजे रात हटाया जाता है, क्योंकि वो राफेल मामले पे इंक्वायरी करना चाहता है। नरेंद्र मोदी जी भ्रष्टाचार की बात करते थे, आपको याद होगा, मगर मैं हैदराबाद के युवाओं को कहना चाहता हूं, आप उनके भाषण सुनिए, आजकल ना रोजगार की बात करते हैं, ना किसानों की बात करते हैं, ना भ्रष्टाचार की। सबसे बड़ा भ्रष्टाचार हिंदुस्तान के इतिहास में राफेल मामले में नरेंद्र मोदी ने स्वयं किया है। थोड़ा समय आपको बताना चाहता हूं, यूपीए की सरकार थी, 126 हवाई जहाज खरीदने थे, एयरफोर्स के जनरल को कहा गया, यूपीए सरकार ने कहा जो भी हवाई जहाज आपको अच्छा लगता है उसको खरीदिए,
कम से कम दाम पे खरीदिए। एक शर्त है, हवाई जहाज हिंदुस्तान में बनेगा, हवाई जहाज को हिंदुस्तान के इंजीनियर्स, साइबराबाद के इंजीनियर्स, बेंगलोर के इंजीनियर्स बनाएंगे। हिंदुस्तान में, बेंगलोर में, हैदराबाद में हवाई जहाज बनेगा। एयरफोर्स के लोगों ने सौदा किया, फ्रांस का हवाई जहाज चुना, 526 करोड़ रुपए एक हवाई जहाज के लिए। एचएल को कॉन्ट्रैक्ट दिया जाना था, एचएल 70 साल से हवाई जहाज बना रही है। नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने, उन्होंने पहला काम एचएल से कॉन्ट्रैक्ट छीनने का किया। हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री फ्रांस जाते हैं, उनके साथ डेलीगेशन में अनिल अंबानी जाता है। फ्रांस का राष्ट्रपति कहता है, भाई और बहनों, फ्रांस का राष्ट्रपति कहता है कि हमें हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने साफ बता दिया था, 526 करोड़ का हवाई जहाज नहीं खरीदा जाएगा, 1600 करोड़ रुपए हिंदुस्तान की सरकार देगी। एचएल को कॉन्ट्रैक्ट नहीं दिया जाएगा, अनिल अंबानी को कॉन्ट्रैक्ट देना पड़ेगा। और बेंगलोर में, साइबराबाद में हवाई जहाज नहीं बनेगा, फ्रांस में हवाई जहाज बनेगा। भाई और बहनों, हैदराबाद और तेलंगाना के युवाओं, आपको रोजगार नहीं दिया जाता, आपसे रोजगार छीना जाता है। स्वयं नरेंद्र मोदी ने आपसे रोजगार छीना, अनिल अंबानी को कॉन्ट्रैक्ट दिया, और भाई और बहनों, 30,000 करोड़ रुपए का फायदा नरेंद्र मोदी ने अनिल अंबानी को दिया। आपका पैसा उसके जेब में 30,000 करोड़ रुपए डाला है। अब देखिए, पहले नारा चलता था, अच्छे दिन आएंगे, मोदी जी कहते थे अच्छे दिन, जनता कहती थी आएंगे। अब नया नारा चला है, देखिए, चौकीदार चौकीदार चौकीदार। ये देखिए, 4 साल में अच्छे दिन आएंगे से चौकीदार चोर है नारा बन गया है। अब चौकीदार चोर के साथ कौन खड़ा है? तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर खड़े हुए हैं लोकसभा में। उन्होंने आपको चोट मारी, डिमोनेटाइजेशन किया, आपका नुकसान हुआ, हुआ नुकसान, आपके चीफ मिनिस्टर ने उनका समर्थन किया। गब्बर सिंह टैक्स से आपका नुकसान हुआ, तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर ने उनका समर्थन किया। वाइस प्रेसिडेंट के चुनाव में, प्रेसिडेंट के चुनाव में आपके चीफ मिनिस्टर ने उनकी मदद की। मेरा आपके चीफ मिनिस्टर से सवाल है, आपने नरेंद्र मोदी जी का, आपने नरेंद्र मोदी जी को चैलेंज क्यों नहीं किया? आपने लोकसभा में, राज्यसभा में हर बिल में नरेंद्र मोदी का समर्थन क्यों किया? क्योंकि आप नरेंद्र मोदी जी की बी टीम हो। ये जो टीआरएस पार्टी है, इसका नाम तेलंगाना राष्ट्र समिति नहीं है, इसका नाम, नाम सुनिए, तेलंगाना राष्ट्रीय संघ परिवार है। ये तेलंगाना राष्ट्र समिति नहीं है, ये राष्ट्र आरएसएस और नरेंद्र मोदी की बी टीम है। जो नरेंद्र मोदी जी चाहते हैं, ये तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर करते हैं। इसीलिए ये गठबंधन बना है, भ्रष्टाचार के खिलाफ, टीआरएस के खिलाफ हम सब खड़े हैं। और इस चुनाव में कांग्रेस पार्टी, तेलुगु देशम, कोडम रामजी, सीपीआई मिलकर चीफ मिनिस्टर को और नरेंद्र मोदी जी को हराने जा रहे हैं। कोई शक्ति इस बात को नहीं रोक सकती है। यहाँ पे गठबंधन की सरकार बनने जा रही है और आप सब लोग गठबंधन की सरकार बनाने जा रहे हो। और यहाँ टीआरएस को हराने के बाद
2019 में यही गठबंधन नरेंद्र मोदी जी को और बीजेपी को पूरे देश में हराने जा रहा है। आप देख लेना, राजस्थान में चुनाव हुआ, मध्य प्रदेश में चुनाव हुआ, तेलंगाना, सब जगह, छत्तीसगढ़ में चुनाव हो रहा है। आप देख लेना, यहां पे गठबंधन जीतेगा। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, मिजोरम में कांग्रेस पार्टी जीतने जा रही है और उसके बाद 2019 में नरेंद्र मोदी जी को हराएंगे। अब जैसे नायडू जी ने बोला, एक तरफ नरेंद्र मोदी जी और दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी, तेलुगु देशम और देश के बाकी सब विपक्ष के पार्टी, टीआरएस के चीफ मिनिस्टर को सिर्फ यह जवाब देना है, क्या वो बीजेपी की बी टीम है, हाँ या ना? और अगर वो बीजेपी की बी टीम है, नहीं है, तो फिर उन्होंने डीमोनेटाइजेशन में, गब्बर सिंह टैक्स में, राष्ट्रपति के इलेक्शन में, वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में नरेंद्र मोदी का समर्थन क्यों किया? क्योंकि वो चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने रहे, दिल्ली में उनकी सरकार हो और यहां टीआरएस की सरकार हो। दिल्ली में हम नरेंद्र मोदी जी को हरा रहे हैं, हराएंगे। पूरा विपक्ष एक साथ खड़ा हो गया है, तेलुगु देशम, हम, सीपीआई एक साथ खड़े होकर उनको हराने जा रहे हैं और यहां पे हमारी सरकार बनने जा रही है। कोई शक्ति इसको नहीं रोक सकती। यहां पे जो हमारे कार्यकर्ता हैं, कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता, टीडीपी के कार्यकर्ता, सीपीआई के कार्यकर्ता, कोडम राम जी की पार्टी के कार्यकर्ता, मिलकर लड़ना है, एक साथ खड़े होके। यहां पे अलग अलग पार्टी के कैंडिडेट्स हैं, मगर ये सब हमारे कैंडिडेट्स हैं। कांग्रेस के कार्यकर्ताओं से कहना चाहता हूं, चाहे वो टीडीपी के कैंडिडेट हो, चाहे वो टीजीएस के कैंडिडेट हो, चाहे वो कांग्रेस पार्टी के कैंडिडेट हो, सब हमारे कैंडिडेट्स हैं। मिलकर सबको जिताना है, एक साथ लड़ना है और यहां पे गठबंधन की सरकार बनानी है। आप सबका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तेलंगाना के युवाओं, आपसे मैं कहना चाहता हूं, तेलंगाना के किसानों से मैं कहना चाहता हूं, जो वायदा रोजगार का इन्होंने आपसे किया था, उस वायदे को इन्होंने तोड़ा। जो कर्जा माफी की बात इन्होंने तेलंगाना के किसानों से की, वो वायदा तोड़ा था। कांग्रेस पार्टी की गठबंधन की सरकार आएगी, यहां पे हम किसानों का कर्जा माफ करेंगे और युवाओं को रोजगार देने का काम करेंगे। और जो वायदा आपका पूरा नहीं हुआ, तेलंगाना का नया सपने का वायदा, वो हम पूरा करके आपको दिखाएंगे। आप सबको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद, जय तेलंगाना।